एंड गाइस आज के दिन मैं चैलेंज तोड़ रहा हूँ। मैं एक को एक ट्रैवल नहीं कर सकता एंड वो बहुत टफ चैलेंज है एंड मैं नहीं कर सकता। एंड हमारे 28 सब्सक्राइबर हो चुके हैं। बढ़िया भाई, इतनी अच्छी डाली तब मैं। एंड अब आ जाओ, हम आज कुछ और कारवार देखेंगे, उसमें ट्रैवल करेंगे भाई। चल चुका भाई ये हम लोग का। एंड भाई उसका राशन भाई बाइक लेते हैं, बाइक सही है। 214 वाली मंगवाएंगे भाई। खुले जा भाई, कोई चीट कोड नहीं। हैशटैग 214। हे भगवान, क्या गेम है निकाल था भाई। रॉयल एनफील्ड 213 मंगानी। ये वाह, दिस इज अ गुड बाइक। भाई चैलेंज इतना अच्छा लग रहा है भाई। ट्रैक्टर चलो गाँव और ट्रैक्टर गाड़ियाँ चल तेरा गंदी भाई। ट्रैक्टर चलो, अब ट्रैक्टर की गाड़ी, टाइगर गाड़ी। $312 पे जाएगा। Welcome to Prison Escape Journey, where every decision could lead. भाई जीप आई है, लेकिन उसमें ट्रैवल नहीं करेंगे भाई। यार ट्रैक्टर मंगवा लेता हूँ सीधे। हाँ ये बढ़िया है, ट्रैक्टर इज द बेस्ट। ट्रैक्टर गाँव। अरे भाई यार बता दो। भाई रुको भाई, मैं तुमसे परचेज करने के बाद मिलूंगा। दिस इज अ गुड चॉइस, लैम्बोर्गिनी सियान भाई। लैम्बो भाई यार लिटरली फिट नहीं हूँ। यार गाँव का रास्ता याद हो गया थोड़ा। अच्छा रेलवे स्टेशन से ही है रास्ता। आज मैं किसी और से आ रहा हूँ, वैसे यहाँ से आ रहा हूँ
चलो भाई पहुंचने वाले हैं। लंबा है यार रास्ता बहुत क्या बेकार है। अरे भाई पता है तुमने यहाँ पे लेके जाओगे। अरे भगवान यहाँ के सड़कें ये भगवान ओ माय गॉड हेल्प भाई गाँव आ चुका है गाड़ी छोड़ दो यहाँ पर ट्रक भाई गाँव ले जाके वो ट्रक तब गाँव से बाहर निकलेंगे तब वही बढ़िया भाई अब पूरी तरीके अब हम ट्रक पे था तभी समझते काम नहीं अपना दोनों पूरे लगाओ भाई घर के बाहर ही घर की गली में ये अपनी गली है चलो पेट में चलते हैं ये तुमको ये रहा है भाई बढ़िया आई तक का और तुम अपना घर दिखा दीजिए जिनने लोगों ने नहीं देखा था वीडियोज में मेरे जिन लोगों ने नहीं देखा था अगर गेम में वीडियो में गांव वाला भाई तुम दिखा दो मोड़ू कहाँ से भाई लिटरली मैं ट्रैप हो गया भाई हम ट्रैप भाई मैं बस कहाँ से भाई खेत के ऊपर हैवी ड्राइवर भाई अरे भगवान क्या बेकार अपना घर ये रहा ये अपना ऐसी कुछ पार्किंग है भाई हैवी ड्राइवर वाली पार्किंग बिल्कुल भाई बिल्कुल ये देखो एक पहिया बाहर नहीं है थोड़ा सा मतलब चलता है भाई थोड़ा सा तो अच्छा यार मैं बैठता हूँ एंड अपनी गाड़ी को पकड़ते हैं मतलब यहीं से मंगवा लेता हूँ चलो वहीं पे गाड़ी मंगवा लेता हूँ भाई को 313 मंगवा वाओ सुपरा आई गेस सो भाई ट्रेन को देने में टक्कर में काम है बढ़िया बढ़िया पीछा बढ़िया हो रहा है बहुत है तो बड्डे अरे भाई को आने भाई also that it's on my god भाई ले भाई रेलवे स्टेशन is there trains
ये देखो भाई तुम, वाह, अरे भाई साहब, चलते हैं शोरूम के अंदर, गाड़ी खरीद के आते हैं। भाई सब क्रेटा खरीदा, वाह, और आगे बढ़ो भाई, बाइक की शक्ति में बढ़ाओ यार। आगे आगे आगे, फरारी, जीप, थार, बोलेरो, बुलेट लेंगे भाई, लेकिन यार हायाबुसा, यस, चलो भाई, अब आ रहा है। अरे भाई ट्रेन स्टेशन छोड़ दिया भाई, तुम्हें हायाबुसा की पावर दिखाऊंगा। थैंक्स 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 थैंक्स, ओके ओके नो थैंक्स नो थैंक्स। अबे चल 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 चल, चलो भाई चलो भाई चलो भाई, चल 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 चल, अरे भगवान, बुलेट नहीं है भैया, चलो दौड़ाओ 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 भाई, follow the train. We have to reach the train. अरे भगवान, कैसे कैसे लोग हैं यहाँ पे। भाई भाई, where's the hell train? अच्छा जा रही मुझे जा रहा हूँ, उसको पकड़ना दौड़ा के रहो भाई। आया वो तो कैन रीच द ट्रेन और नॉट भाई, अगर रीच नहीं कर पाई तो भाई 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 भाई, where's the train? भाई नहीं लग रहा, भाई कोई चांसेस ही नहीं है भाई, नो चांसेस भाई एवर, अबे लो भाई, नो चांसेस, नो चांसेस ब्रो, नो चांसेस टू रीच अ ट्रेन। भाई एक चांस था वो भी गवा दिया भाई करने में। भाई बाइक में पीली बत्ती भी जल गई, वो चमका दौड़ा भाई, दौड़ा दो भाई, भाई दौड़ा दो, पीली बत्ती अभी तक नहीं जली थी, अब जल चुकी है भाई। 101 भाई, पता नहीं कौन सी पीली बत्ती जल चुकी है भाई। रेलवे स्टेशन से पहले क्रॉस, रेलवे स्टेशन से वाह, भाई तुम लोगों से मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। लाइक सब्सक्राइब शेयर करो।